आज आपका इन्फिनिक्स लेकर आया नया मॉडल GT30 Pro। ये गेमिंग फोन है। इसी के साथ आपको मिलता है गेमिंग और ट्रिगर, जो गेमिंग को और भी बढ़िया बनाता है। लाइट एलईडी बैक लाइट, जो आपके फोन को और भी शानदार बनाती है। गेमिंग को लॉन्ग टाइम बनाने के लिए इसमें मिली आपको 5500 mAh की बैटरी, तो साथ के साथ 45 वाट का चार्जर। अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो आपको एमोल्ड डिस्प्ले मिल जाती है। गेमिंग फिंगरप्रिंट भी फ्रंट पे आ जाता है। आप आइए और विजिट करें श्री राम कम्युनिकेशन पे GT30 Pro।